क्या आपको जानकारी है कि रेलवे में बढ़ रहे आग से होने वाले हादसों को रोकने के लिए एक नया नियम लागू किया है। चलती हुई ट्रेन में या फिर रेलवे स्टेशन पर अगर कोई स्मोकिंग करते हुए पकड़ा गया या फिर किसी ने उसकी शिकायत दर्ज की तो उसे जेल भी जाना पड़ सकता है और फाइन का भी सामना करना पड़ सकता है। यदि उसको दोनों से भी दंडित किया जा सकता है। ये रेलवे वालों के ऊपर डिपेंड करता है। धन्यवाद।